बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का सर्दी का मौसम है, नज़ला ज़ुकाम की शिकायत आम है। मैं आपको एक ऐसा जोशांदा बताता हूँ जिसके इस्तेमाल से बेहतरीन आपको अफ़ाका होगा। आपने लेना है गुल बनफ़शा, मुलट्ठी, सौंफ, गुलाब, मर्ग गोज़मान, तुख़्म ख़त्मी और तुख़्म फ़ाज़िल, ये तमाम चीज़ें बराबर वज़न हो। इनमें 2 गिलास पानी डालें और उनको अच्छी तरह उबालें। जब 1 कप रह जाए तो उसमें शहद मिला के भून-छान कर शहद मिलाकर इस्तेमाल करें। इंशाअल्लाह चंद दिन के इस्तेमाल से आप बेहतरीन महसूस करेंगे।